अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज मैं आपके लिए नमकीन गोश्त और आलू की डिफरेंट सी रेसिपी लेके आई हूँ। सबसे पहले आपने पैन में 1 kg मटन ऐड कर लेना है। फिर आपने 1 टेबलस्पून गरम मसाला, 1 टेबलस्पून चाट मसाला, हाफ़ टी स्पून नमक और 2 गिलास पानी डालकर इसको 20 मिनट तक आपने मीडियम आंच पे कुक करना है। फिर आपने हाफ़ kg आलू लेने हैं और इनको आपने अच्छी तरह वॉश करके इनको आपने फोक की मदद से ऐसे सब साइडों से आपने सुराख करने हैं। और आपने इस तरह सुराख करने से जो मसाला और नमक है वो आलूओं के अंदर अच्छी तरह चला जाता है। आपने सब आलूओं के साथ ऐसे ही फोक के साथ आपने सुराख करने हैं। जैसे ही ये डन हो जाएं तो फिर हम अपना मटन चेक करते हैं। मटन को हमने चेक किया है और इसके अंदर अब थोड़ा सा पानी है, इसके अंदर आपने आलू ऐड कर देने हैं और आपने साथ ही 1 टीस्पून काली मिर्च ऐड करनी है और इसको आपने 10 मिनट के लिए कुक करना है। और फिर 2 टीस्पून आपने ऑयल डाल देना है और इसको आपने मज़ीद 5 मिनट के लिए कुक करना है। और इसको आपने इसकी बुनाई भी आपने करनी है। जैसे ये अच्छी तरह भून जाए तो इसको हम अब डिश आउट कर लेते हैं।